हेलो गाइस, ये है मेरा पार्सल जो कि निया लेने गई है। बड़ी मुश्किलों से मैं उसको लेने के लिए भेजती हूँ क्योंकि वो टीवी के आगे से वो पार्सल लाना बिल्कुल पसंद नहीं करती है। उसने ये पार्सल लिया, आप देखो अनबॉक्सिंग कर रही है। मैंने गाइस इसमें लोटस का हेयर ऑयल मंगाया है जो कि एंटी डैंड्रफ है। मेरी डैंड्रफ बहुत हो रही है, सर्दियों में भी बहुत हो जाती है, तो इसलिए मैंने ये पहली बार ट्राई किया है, लेकिन मुझे इसकी स्मेल और फ्रेगरेंस बहुत अच्छी लगी है। यू मस्ट ट्राई गाइस। मैंने ममाअर्थ का भी ट्राई किया है और भी कंपनियों का ट्राई किया है, लेकिन मुझे इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी लगी है। आप ज़रूर लें।